بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا ونعلي عزم همتنا فمن طلب العلا وصل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وحبيب رب العالمين محمد وعلى آله وأصحابه ومن هدى بهديه إلى يوم الدين. حطورا طورا كذا وطورا كذا عدا طوره أي قدره. مصنفنا आखिर में एक जुमला बयान किया अदा तौरहु। इस सिलसिले में तौर के माने की तायीन की कि तौर ये किस माने में है। अदा तौरहु ऐ जावज़ा क़द्रहु यानी अपनी हद से तजावुज करना, किसी चीज का अपनी हद से बाहर निकल जाना। तो अब तौर हजरत गंगोही रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अत्तौर असल में अल-क़द्र इसका माना है और अल-हद इसका माना है। उसके अलावा भी वो मुख्तलिफ मानी के लिए मजाज़न मुस्तअमल है, लेकिन इसका असल माना अल-हद वल-क़द्र, किसी चीज की हद, जैसे कहते हैं हिंदुस्तान की हद, इसी तरीके से किसी भी चीज की हद के लिए उसका इस्तेमाल होता है असलन। अब وَقَدْ خَلَقَكُمْ أَطْوَارًا تمہیں اطوار میں پیدا کیا، تو اس سلسلے میں قول کا ذکر کیا گیا کہ اس کا مطلب کیا ہے کہ تمہیں علقہ مضغہ عظامہ ان اطوار کے اندر میں تمہیں اللہ رب العزت نے ایک حد سے ایک قدر سے نکال کر دوسرے، دوسرے سے تیسرے، تیسرے سے چوتھے، اس طرح سے تم دنیا میں تمہیں وجود بخشا۔ بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ اطوارن کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے تمہیں مختلف زبانوں کا حامل بنایا کہ کوئی عربی بولتا ہے، کوئی اردو بولتا ہے، کوئی آسامی بولتا ہے، کوئی چاول بولتا ہے، کوئی ساول بولتا ہے، کوئی بنگالی بولتا ہے، تو مختلف زبانیں کا اطوار سے یہ مراد ہے۔ بعض حضرات نے کہا اطوارن ای احوالا کہ کبھی آدمی خوشی کے حالات سے گزرتا ہے، کبھی آدمی غمی کے حالات سے گزرتا ہے، کبھی اچھے دن ہوتے ہیں اور کبھی برے دن ہوتے ہیں، تو فرماتے ہیں کہ اطوار سے یہ مراد ہے۔ البتہ قول اول کو مفسرین کی اکثریت اور شارحین کی اکثریت پسند کرتی ہے کہ اطوار سے مراد خلقکم اطوارا کہا ہے، لہذا زیادہ راجح یہ ہے کہ سورہ نوح کی آیت نمبر 14 کو اسی پر محمول کیا جائے کہ نطفہ سے علقہ، علقہ سے مضغہ اور پھر مختلف ادوار سے انسان کو گزارا گیا۔ اصل میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ اثر ہے جس کو مصنف نے عد طورہ ای قدرہ کہہ کر یہاں پر تعلیقاً کیا کیا ہے، ذکر کیا ہے۔ اس کو بھی امام طبری نے سند متصل کے ساتھ اپنی کتاب کے اندر میں ذکر کیا ہے۔ اسے تخریج کہا جاتا ہے، یعنی امام بخاری اپنی کتاب میں جن اقوال کو ذکر کرتے ہیں ان اقوال کو کس نے کہاں پر اپنی سند متصل کے ساتھ بیان کیا ہے اس کی طرف اشارہ کرنا اسے تخریج کہا جاتا ہے کہ بھئی یہ آپ کو سند کے ساتھ اگر دیکھنا ہے تو فلا جگہ پر دکھے گا۔ تو چونکہ اگرچہ وہ کتاب امام طبری کی امام بخاری کے بعد کی ہے لیکن اس میں سند کے ساتھ بہت ساری چیزیں مذکور ہیں، امام طبری نے جو سب سے بڑا کام انجام دیا ہے حدیث کے باب میں اور تاریخ کے باب میں اور تفسیر کے باب میں، وہ یہی کہ آپ تیسری صدی ہجری کے اواخر اور چوتھی صدی ہجری کے اوائل میں گزرے۔ اپنے زمانے تک جس چیز کے بارے میں روایت کے ساتھ اور سند متصل کے ساتھ جو چیزیں مل سکتی تھی آپ نے وہ سب جمع کر دیا، تو اس کی روشنی میں بعد میں آنے والوں کے لیے اس کی چھان پٹک کرنا کیا ہو گیا، آسان ہو گیا کہ یہ بات کہی ہے۔ اب جب آدمی سند کی چھان بین کرے گا تو اسے پتا چل جائے گا کہ اس میں اگر تمام رجال صحیح ہے تو وہ اور صحیح ہے، اگر رجال صحیح نہیں ہے تو اس کو دوسری جگہ پر دیکھا جائے،
इसमें क्या, तो इमाम तबरी का ये सबसे बड़ा कारनामा है तफसीर तबरी के, कुरान करीम की तफसीर के सिलसिले में सहाबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत ताबीईन ने जो कुछ कहा उसको सनद के साथ अपनी किताब में जमा किया। हमारे मुहद्दिसीन के यहाँ पर 34वीं सदी हिजरी तक सनद के साथ, अपनी पूरी सनद के साथ किताबों में अहादीस को जिक्र करने का मामूल रहा। 34वीं सदी हिजरी के बाद ये मामूल तर्क हो गया। क्यों? इसलिए कि सनदें लंबी लंबी हो गई। अब इमाम बुखारी तक है, वहीं पर 5-5, 6-6 आ जाते हैं, जबकि आप तो दूसरी सदी के अवाखिर और तीसरी सदी के अवाइल में आते हैं। तो 34वीं सदी तक पहुंचे, वहां तक के 15-15 और 20-20 वास्ते आ जाते थे। तो इतनी लंबी लंबी सनदों को याद रखना मुश्किल, एक बात। दूसरी बात ये कि अल्लाह ने ऐसा निजाम बनाया कि पहली, दूसरी और तीसरी सदी में इतना सब कुछ लिख दिया गया सनद के साथ कि उसके बाद अब सनद की जरूरत नहीं रही। इसलिए कि जो कुछ हो सकता था सब के सब सनद के साथ किताबों का हिस्सा बन गए और किताबों के हवाले कर दिए गए। तो बाद में आने वालों ने 5वीं सदी के बाद के लोगों ने कहा कि जब कोई चीज है तो वो तबरी के हवाले से जिक्र करके छोड़ देते कि भाई सनद देखना, जाओ तबरी में जाकर देख लो। अब इसको जिक्र करने के बाद मुसन्निफ आगे अहादीस को जिक्र कर रहे हैं। इस बाब में तकरीबन 3 हदीसों को 5 हदीसों को मुसन्निफ बयान करते हैं। وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن جابر بن شداد عن صفوان بن محرز عن عمران بن حصين قال جاء نفر من بني تميم إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا بني تميم أبشروا فقالوا بشرتنا فأعطنا فتغير وجهه صلى الله عليه وسلم فجاءه أهل اليمن فقال يا أهل اليمن أقبلوا البشرى إذ لم يقبلها بنو تميم قالوا قبلنا فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم يحدث بدء الخلق والعرش فجاء رجل فقال يا عمران راحلتك تفلتت لیتنی لم اقم۔ حضرت عمران ابن حسین کی روایت کو مصنف یہاں پر بیان کر رہے ہیں۔ اس روایت کو پڑھنے سے پہلے چونکہ آپ سے کہا گیا تھا کہ بدء خلق کے سلسلے میں یہود و نصارہ کا اپنا کیا عقیدہ ہے، تو بدء خلق کے بارے میں کیا؟ ہر چیز کے بارے میں، بدایت خلق ہو، یاد خلق ہو، عقیدہ ہو، فکر ہو، ہر باب میں اسلام کا جو موقف ہے اس سے بڑھ کر اور کوئی موقف نہیں۔ پھر اسلام کے موقف میں بھی دو طرح کیا ہوتا ہے، ایک اہل سنت والجماعت کا موقف اور ایک غیر اہل سنت والجماعت کا موقف۔ اہل سنت والجماعت کا جو موقف ہے وہ کتاب و سنت سے محفوظ ہوتا ہے، اور غیر اہل سنت والجماعت کا جو موقف ہوتا ہے وہ موقف کتاب و سنت کے بجائے ان کے اپنے اذہان پر زیادہ کیا ہوتا ہے، مشتمل ہوتا ہے۔ یہ اردو میں ایک چھوٹا سا رسالہ ہے، مذاہب اور تخلیق کائنات۔ مذاہب اور تخلیق کائنات، انہوں نے، مختلف مذاہب نے تخلیق کائنات کے سلسلے میں کیا نظریہ پیش کیا ہے، اس کے ضمن میں بائبل کا تصور تخلیق، بائبل کے عہد نامہ عتیق اولڈ ٹیسٹمنٹ میں جو یہودیوں اور عیسائیوں دونوں کے نزدیک مسلم اور مقدس صحیحوں کا مجموعہ ہے، پہلی کتاب، کتاب پیدائش، تخلیق کائنات سے متعلق یہودی اور عیسائی معتقدات کا بنیادی ماخذ یہی کتاب ہے۔ تخلیق کائنات کے متعلق اس کتاب میں، کتاب پیدائش میں اس طرح سے مذکور ہے، خدا نے ابتدا میں زمین اور آسمان کو پیدا کیا اور زمین ویران و سنسان تھی اور گہراؤں کے اوپر اندھیرا تھا اور خدا کی روح پانی کی سطح پر جنبش کرتی تھی۔ کچھ بھی بولیں گے، دیکھنا بھی، سنتے جاؤ رہا ہے۔ اور خدا نے کہا روشنی ہو جا، اور روشنی ہو گئی، اور خدا نے دیکھا کہ روشنی اچھی ہے، اور خدا نے روشنی کو تاریکی سے جدا کیا، اور خدا نے روشنی کو دن کہا اور تاریکی کو رات، اور شام ہوئی اور صبح ہوئی، سو پہلا دن پورا ہوا۔
और खुदा ने कहा पानियों के दरमियान फिजा हो ताकि पानी पानी से जुदा हो जाए। बस खुदा ने फिजा को बनाया और फिजा के नीचे के पानी को फिजा के ऊपर के पानी से जुदा किया और ऐसा ही हो गया। और खुदा ने फिजा को आसमान कहा और शाम हुई और सुबह हुई सो दूसरा दिन पूरा हुआ। यानी कितने दिन में कायनात को बनाया, तो पहले दिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने किसको बनाया, जमीन और वीरान और सुनता यानी आसमान और जमीन को बनाया, और फिर उसके बाद रोशनी को बनाया और तारीकी को बनाया। इस तरह से पहला दिन पूरा हुआ, तो पहले दिन में आसमान जमीन रोशनी और तारीकी, दूसरे दिन में क्या हुआ, पानी और फिजा को बनाया। दूसरे दिन में किसको बनाया, पानी और फिजा को बनाया, और इस तरह से दूसरा दिन मुकम्मल हुआ। और खुदा ने कहा आसमान के नीचे का पानी एक जगह जमा हो कि खुश्की नजर आए, और ऐसा ही हुआ। खुदा ने खुश्की को जमीन कहा और जो पानी जमा हो गया था उसको समंदर, और खुदा ने देखा कि अच्छा है। और खुदा ने कहा जमीन घास और बीज डाल बोटियों को और फलदार दरख्तों को जो अपनी अपनी जिन्स के मुआफिक फैले और जो जमीन पर अपने आप ही बीज रखे उगाए, और ऐसे ही हुआ। तब जमीन ने घास और बोटियों को जो अपनी अपनी जिन्स के मुआफिक बीज रखे और फलदार दरख्तों को जिनके बीज उनके जिन्स के मुआफिक उनमें हो उनमें मुआफिक हो उनमें उगाया, और खुदा ने देखा कि अच्छा है। और शाम हुई सुबह हुई सो तीसरा दिन पूरा हुआ। और खुदा ने कहा फलक पुर नैयर हो कि दिन को रात से अलग करे, और वो निशानों और जमानों और दिनों और बरसों के इम्तियाज के लिए हो, और वो फलक पुर अनवार के लिए हो कि जमीन पर रोशनी डाले, और ऐसा ही हुआ। सो खुदा ने दो बड़े नैयर बनाए, एक नैयर अकबर के दिन पर हुक्म करे और एक नैयर असगर के रात पर हुक्म करे, और उसने सितारों को भी बनाया, और खुदा ने उनको फलक पर रखा कि जमीन पर रोशनी डाले और दिन पर और रात पर हुक्म करे और उजाले को अंधेरे से जुदा करे। और खुदा ने देखा कि अच्छा है, और शाम हुई सुबह हुई चौथा दिन पूरा हुआ। और खुदा ने कहा पानी जानदारों को कसरत से पैदा करे और परिंदे जमीन के ऊपर फिजा में उड़े। और खुदा ने बड़े बड़े दरियाई जानदारों को और हर किस्म के जानदारों को जो पानी से बकसरत पैदा हुए थे उनकी जिन्स के मुआफिक और हर किस्म के परिंदों को उनकी जिन्स के मुआफिक पैदा किया। और खुदा ने देखा कि अच्छा है, और खुदा ने उनको ये कहकर बरकत दी कि फलो और बढ़ो और उन समंदरों के पानी को भर दो, और परिंदे जमीन पर बहुत बढ़ जाए। और शाम हुई सुबह हुई और पांचवा दिन पूरा हुआ। और खुदा ने कहा जमीन में जानदारों को उनकी जिन्स के मुआफिक चौपाए और रेंगने वाले जानदार और जंगली जानवर और उनकी जिन्स के मुआफिक पैदा करे, और ऐसा ही हुआ। और खुदा ने जंगली जानदारों और चौपायों को उनकी जिन्स के मुआफिक और जमीन के रेंगने वाले जानदारों को उनकी जिन्स के मुआफिक बनाया। और खुदा ने देखा कि अच्छा है। फिर खुदा ने कहा इंसान को अपनी सूरत में अपनी शबीह के मानिंद बनाए, और वो समंदर की मछलियों और आसमानों के परिंदों और चौपायों और तमाम जमीन और सब जानदारों पर जो जमीन में रहते हैं इख्तियार रखे। और खुदा ने इंसान को अपनी सूरत पर पैदा किया कि खुदा की सूरत पर उसकी सूरत को पैदा किया, नूरी और नारी उनको पैदा किया। और खुदा ने उनको बरकत दी और कहा फलो और बढ़ो और जमीन को मामूर और महकूम करो और समंदर की मछलियों और हवा के परिंदों और कुल जानदारों पर जो जमीन पर चलते हैं इख्तियार रखो। और खुदा ने कहा कि देखो मैं तमाम रूहे जमीन की कुल बीजदार सब्जी और हर दरख्त जिसमें उसका बीजदार फल तुमको देता हूँ, ये तुम्हारे खाने को है, और जमीन के कुल जानदारों के लिए और हवा के कुल परिंदों के लिए और उन सब के लिए जो जमीन पर रहने वाले हैं जिनमें जिंदगी का दम है, कुल हरी बोटियां खाने को देता हूँ, और ऐसा ही हुआ। और खुदा ने सब पर जो उसने बनाया था नजर की और देखा कि बहुत अच्छा है। शाम हुई सुबह हुई और छठा दिन पूरा हुआ। इंसान को अल्लाह ने छठे दिन में किसको बनाया, इंसान को बनाया। सीधी सीधी बात, इंसान और उसके मुताल्लिकात को। सो आसमान और जमीन और उनके लश्कर का बनना खत्म हुआ, और खुदा ने अपने काम को जिसे वो करता था सातवें दिन खत्म किया, और अपने सारे काम से जिसे वो कर रहा था सातवें दिन फारिग होकर आराम में चला गया।
तो ये इन्होंने बयान किया। अब क्या है ये, इनकी किताबें तो मुहर्रम हो चुकी है। कुरान करीम ने बयान किया अल्लाहु अल्लज़ी खलक़ अस्समावाति वल अर्ध वमा बैनहुमा फी सित्तति, ये सित्तति यम से चुरा लिया और फिर उसके बाद दूसरी सारी तफसील अपनी तरफ से क्या कर दी उसमें ठोस दी कि एक दिन ये हुआ, एक दिन फला हुआ, दूसरे दिन धमका हुआ। तो ये सारी तफसीलात अपने अंदर किसी किस्म की कोई हकीकत रखती नहीं। अल्लाह ने ये फरमाते हैं आसमान और जमीन और उसके दरमियान जो कुछ है उन सबको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कितने दिन बनाया, 6 दिनों में बनाया। तो ये खामखा की तफसीलात है, ये तफसीलात हकीकत पर मबनी नहीं है, यही इसके मजहब मुहर्रफ होने पर दलील बय्यिन है। इसके मजहब मुहर्रफ होने पर क्या है दलील, वैसे कुरान के कहने के बाद किसी और दलील की जरूरत है नहीं। इसी तरीके से उनकी दूसरी किताब किताब खुरूज, उसमें इस वाक्य को कुछ यूं तरह से किया है, याद कर कि तू सब्त का दिन पाक मानना, 6 दिन तक तो मेहनत करके अपना सारा काम काज करना, लेकिन 7वां दिन खुदावंद तेरे खुदा का सब्त है, इसमें न तो कोई काम कर, न तेरा बेटा न तेरी बेटी न तेरा गुलाम न तेरी लौंडी न तेरा चौपाया न कोई मुसाफिर जो तेरे हां तेरे फाटकों के अंदर हो, क्योंकि खुदावंद ने 6 दिन में आसमान और जमीन और समंदर और जो कुछ उनमें है वो सब बनाया और 7वें दिन आराम किया। इसलिए कहा 7वें दिन तू भी आराम। ये दुनिया के अंदर में सैटरडे और संडे की जो छुट्टी होती है ये दरअसल यहूद और नसारा की छुट्टी है। सैटरडे और संडे किसका है, यहूद और नसारा का। यहूद सैटरडे को मानते हैं, यहूद सब्त को। गोया कायनात को पैदा करने में खुदा को सख्त मशक्कत हुई थी इसलिए वो थक गया था और उसे आराम करना पड़ा। अब इंसान की तखलीक के मुतालिक चंद इंतबासात मुलाहजा हो, और खुदावंद खुदा ने जमीन को मिट्टी से इंसान, जमीन की मिट्टी से इंसान को बनाया और उसके नन्नों में जिंदगी का दम फूंका तो इंसान जीती जान हो गया, और खुदावंद खुदा ने मशरिक की तरफ अदन में एक बाग लगाया और इंसान को जिसे उसने बनाया था वहां रखा, और खुदावंद खुदा ने हर दरख्त को जो देखने में खुशनुमा और खाने में अच्छा था जमीन से उगाया, और बाग के बीच में हयात का दरख्त और नेक और बद की पहचान का दरख्त भी लगाया, और खुदावंद खुदा ने आदम को हुक्म दिया और कहा कि तू बाग के हर दरख्त का फल बेरोक टोक खा सकता है लेकिन नेक और बद की पहचान के दरख्त को कभी न खाना, क्योंकि अभी अपने तरफ से ठोकम खा गए ना सब, क्योंकि जिस रोज तूने उसमें से खाया तो मरा, और खुदावंद खुदा ने आदम पर गहरी नींद भेजी और वो सो गया, और उसने उसकी पसलियों में से एक को निकाल लिया और उसकी जगह गोश्त भर दिया, और खुदावंद खुदा उस पसली से जो उसने आदम में से निकाली थी एक औरत बनाकर उसे आदम के पास लाया, और सांप कुल दश्ती जानदारों से जिनको खुदावंद खुदा ने बनाया था चालाक था। औरत ने सांप से कहा कि बाग के दरख्तों का फल तो हम खाते हैं पर जो दरख्त बाग के बीच में है उसके फल की बाबत खुदा ने कहा है कि तुम न तो उसे खाना और न छूना वरना मर जाओगे। तब सांप ने औरत से कहा कि तुम हरगिज न मरोगे बल्कि खुदा जानता है कि जिस दिन तुम उसे खाओगे तुम्हारी आंखें खुल जाएगी और तुम खुदा के मानिंद नेक और बद के जानने वाले बन जाओगे। औरत ने जो देखा कि वो दरख्त खाने के लिए अच्छा और आंखों को खुशनुमा मालूम होता है और अक्लों को बख्शने के लिए खूब है तो उसके फल में से लिया और खाया और अपने शोहर को भी दिया और उसने भी खाया। तब दोनों की आंखें खुल गई और उनको मालूम हुआ कि वो नंगे हैं और उन्होंने अंजीर के पत्तों को सीकर अपने लिए लुंगियां बनाई और उन्होंने लुंगी वालों के लिए अच्छा है और उन्होंने खुदावंद खुदा की आवाज़ नहीं वो कह सकते हैं कि भाई आदम अलैहि सलाम ने सबसे पहले लुंगी बनाई है और उन्होंने खुदावंद खुदा की आवाज़ जो ठंडे वक्त बाग में फिरता था सुनी और आदम और उसकी बीवी ने आप को खुदावंद खुदा के हुजूर से बाग दरख्तों में छुपाया। तब खुदावंद खुदा ने आदम को पुकारा और उससे कहा कि तू कहाँ है। उसने कहा मैं बाग में तेरी आवाज़ सुनी और मैं डरा क्योंकि मैं नंगा था और मैंने अपने आप को छुपाया। उसने कहा तुझे किसने बताया कि तू नंगा है, क्या तूने उस दरख्त को, यानी अल्लाह को भी मालूम नहीं, अल्लाह
क्या तूने उस दर्द का फल खाया जिसकी बाबत मैंने तुझको हुक्म दिया था कि उसे न खाना? और खुदावंद खुदा ने कहा, देखो इंसान नेक और बद की पहचान में हमसे एक हम में से एक के मानिन हो गया। अब कहीं ऐसा ना हो कि वो अपना हाथ बढ़ाए और हयात के दर्द से भी कुछ लेकर खाए और हमेशा जीता रहे। इसलिए खुदावंद ने उसको बाग़-ए-अदन से बाहर कर, यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत को कहने का मतलब ये है कि अल्लाह को ये डर लगा कि इंसान उसके जैसा हो जाएगा, इसलिए उसको जन्नत से क्या कर दिया, निकाल दिया। हालांकि ये असल में यहूद और नसारा की किताबें जो तहरीफ का शिकार हुई, उसकी सबसे बुनियादी वजह उनके यहाँ पर सनद का एहतमाम नहीं था। उनके यहाँ किसका एहतमाम नहीं था? सनद। दूसरा, ये लोग जहां पर रहते थे वहां इर्द गिर्द जो मजहब लोगों का होता था उससे मुतासिर हो जाते थे और मरलूब होकर उनकी चीजों को अपनी किताब में क्या करते थे, शामिल करते थे। फिर उसकी जो शरह करने वाले होते थे तो मतन और शरह में तमीज बाकी नहीं रही। इस तरीके से ये किताबें शरह और मतन में ऐसी घुल मिल गई कि बाद में तमीज करना मुश्किल हो गया कि असल क्या है और शरह क्या है। इसीलिए कुरान करीम ने उसको यहरिफून अल-कलिमा अन मवाज़िअहा से क्या किया है, ताबीर किया। बहरहाल तो ये बयान किया गया कि ये लोग किस तरीके से बेतुक के अल्लाह के पहले मसले में अल्लाह रब्बुल इज्जत को आराम की जरूरत की तरफ भेजते हैं, दूसरे मसले में अलियाज़ु बिल्लाह अल्लाह रब्बुल इज्जत पर अपनी खुदाई में इंसान कहीं शरीक न हो जावे इसलिए उसको जन्नत में निकालने का, हालांकि नेकी और बदी के दरख्त का कोई तज़किरा है नहीं और ये खामखा अपनी तरफ से उन्होंने बनाया। किताब पैदाइश बाब 6 में है, जब वो जमीन पर आदमी बहुत बढ़ने लगे और उनकी बेटियां पैदा हुई तो खुदा के बेटों ने आदमी की बेटियों को देखा कि वो खूबसूरत है और जिनको उन्होंने चुना उनसे ब्याह कर लिया। बाद में जब खुदा के बेटे इंसान की बेटियों के पास गए तो उनके लिए उनसे औलाद हुई। यही कदीम जमाने के सोरमा है जो बड़े नामवर हुए। जबरदस्ती था, कुछ भी ठोकम था, माही इल्ला ठोकम था। हालांकि सारी तफसीलात हमारी तारीख की किताबों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या की है, बयान की है कि अल्लाह ने इस निज़ाम को कैसे जारी किया। खुदा के भी बेटे हैं और बिन्त हवा से शादियां करते हैं अलियाज़ु बिल्लाह और उनसे सोरमा पैदा होते हैं, कि उसी तरह का तखय्युल है जो मुशरिक कौमों में हर जगह मौजूद है। किताब पैदाइश में इससे आगे नूह अलैहिस्सलाम के दौर का जिक्र करते हुए लिखा है, और खुदावंद ने देखा कि जमीन पर इंसान की बदी बढ़ गई है और उसके दिल के तसव्वुर और ख्याल सदा बुरे ही होते हैं। तब खुदावंद ने जमीन पर इंसान को पैदा करने से खुदावंद जमीन पर इंसान को पैदा करने से पछताया और निहायत दिलगीर हुआ और खुदावंद ने कहा कि मैं इंसान को जिसे मैंने पैदा किया रूए जमीन पर से मिटा डालूंगा। इंसान से लेकर हैवान और रेंगने वाले जानदार और हवा के परिंदों तक, क्योंकि मैं उनके बनाने से पछता रहा हूँ। अलियाज़ु बिल्लाह। किताब पैदाइश की इब्तिदाई अबवाब से मालूम होता है कि खुदा ने कायनात की हर चीज को तख्लीक किया और उसके बाद उसे देखा तो वो ठीक नजर आई, लेकिन इस इबारत से मालूम होता है कि खुदा उनको पैदा करके पछताया और गमगीन हुआ। अलियाज़ु बिल्लाह, गोया खुदा पछताता और गमगीन भी होता है। ईसाई भी यहूदियों ही की तरह अहदनामा अतीक और उसकी किताब पैदाइश को तस्लीम करते हैं, लेकिन उसके बावजूद एक अजली और अबदी हस्ती को खुदा मानने के बजाय तीन अजली और अबदी हस्तियां बाप, बेटा और रूहुल कुद्स मानते हैं। जैसा कि उनकी किताब में मजकूर है, बाप गैर मखलूक है, बेटा गैर मखलूक है, रूहुल कुद्स गैर मखलूक है। बाप अजली है, बेटा अजली है, रूहुल कुद्स अजली है। ताहम तीन अजली नहीं बल्कि एक ही अजली। बेवकूफ कहेंगे, कितना बड़ा बेवकूफ है। पहले बोलता है तीनों को अलग अलग अजली बोलता है, मतलब एक बाप न किसी से मौजू है, न मखलूक न मौलूद। बेटा सिर्फ बाप ही से है, न मौजू है न मखलूक बल्कि मौलूद। रूहुल कुद्स बाप और बेटे से है, न मौजू न मखलूक न मौलूद बल्कि साबित। हाँ, मकान जबरदस्ती इस्तिलाह बना लिया। तो हजरत शेख उल इस्लाम हजरत मौलाना तकी उस्मानी साहब ने बाइबल से कुरान तक हजरत मौलाना रहमतुल्लाह साहब के रानवी नवरुल्लाह उमर कदरू की किताब है
इजहार हक, तो इजहार हक का तर्जमा और उसकी शरह की है आपने अपनी जवानी के दौर में, उसके मुकदमे में बड़ा अच्छा लिखा है कि ईसाइयत जो है वो अपने बुनियादी अकीदे को समझाने से भी कासिर है। क्यों? इसलिए कि उनका सबसे बुनियादी अकीदा क्या है, तीन एक है और एक तीन है। हाँ, ये इनका सबसे बुनियादी, जैसे हमारे यहाँ तौहीद है ऐसे उनके यहाँ पर सालिस सलासा है, तो कहा ये सालिस सलासा को आज तक नहीं समझा सके, इसीलिए इनके पढ़े लिखे लोग तेजी के साथ इस्लाम में दाखिल हो रहे हैं। ईसाइयत जो है ये ईसाई लोग यूरोप के अंदर में इस्लाम में तेजी के साथ दाखिल हो रहे हैं।